हेलो एंड वेलकम टू स्पाइस बॉक्स एंड कुकिंग। आज मैं शेयर कर रही हूँ स्टफ्ड मसाला रवा अप्पम की रेसिपी। रवा अप्पम एक साउथ इंडियन ब्रेकफास्ट डिश है और इसे हम आसानी से घर पर बना सकते हैं। रवा अप्पम बनाने के लिए हमें चाहिए रवा 1 कप, दही 1 कप, नमक अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग लें, मीठा सोडा या बेकिंग सोडा लगभग 1 चुटकी, पानी आधा कप। पानी की क्वांटिटी को आप बैटर की कंसिस्टेंसी के हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं। स्टफिंग बनाने के लिए हमें चाहिए 1 प्याज बारीक कटा हुआ, हरी मिर्च 1 बारीक कटी हुई, मूंग दाल स्नैक 1 बड़ा चम्मच, ये ऑप्शनल है, नमक अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग लें, लाल मिर्च पाउडर 1/4 चम्मच, धनिया पाउडर लगभग आधा चम्मच, गरम मसाला 1/4 चम्मच और अमचूर 1/4 चम्मच। चाहे तो अमचूर की जगह नींबू के रस का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। सबसे पहले हम अप्पम का बैटर बनाते हैं। इसके लिए हम एक बोल में 1 कप रवा ले लेते हैं। इसमें हम मिलाते हैं लगभग 1 कप दही, साथ ही इसमें हम मिलाते हैं बेकिंग सोडा और अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक मिला लेते हैं। इन सारे इंग्रेडिएंट्स को हम अच्छी तरह से मिक्स करके 15 मिनट के लिए एक तरफ रख देते हैं। अब स्टफिंग बनाने के लिए हम 1 प्याज को बारीक काट लेते हैं, साथ ही 1 हरी मिर्च को हम बारीक काट कर रख लेते हैं। अब एक प्लेट में हम स्नैक वाला मूंग दाल लेते हैं। आप मूंग दाल चाहे तो ना इस्तेमाल करें, मूंग दाल ऑप्शनल है। इसमें हम मिला देते हैं कटा हुआ मिर्च और प्याज, साथ ही इसमें हम मिलाते हैं अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक और मसाले, 1/4 चम्मच लाल मिर्च पाउडर, धनिया पाउडर लगभग आधा चम्मच, गरम मसाला 1/4 चम्मच। इन्हें हम अच्छी तरह से मिला लेते हैं और साथ ही इसमें हम अमचूर डाल देते हैं। अमचूर की जगह पर हम नींबू का रस भी इस्तेमाल कर सकते हैं। ये स्टफिंग तैयार है। अप्पम का बैटर बनाने के लिए हम सारे इंग्रेडिएंट्स को पहले ही मिला चुके हैं। आप इसकी कंसिस्टेंसी देख सकते हैं, ये काफी गाढ़ा है। अब इसमें लगभग आधा कप पानी मिलाया है। अप्पम बैटर की कंसिस्टेंसी ना तो बहुत ही थिक होनी चाहिए और ना ही थिन होनी चाहिए। ये ड्रॉपिंग कंसिस्टेंसी का बैटर होना चाहिए। ये बैटर तैयार है। मीडियम फ्लेम्स पर हम अप्पम के पैन को गर्म होने के लिए रख देते हैं। अब एक बड़ा चम्मच तेल लेकर के हम हर एक अप्पम पोर्शन में 1-1 ड्रॉप तेल का गिरा देते हैं। अब हम इसमें हर एक पोर्शन में लगभग आधा भरने तक अप्पम बैटर डालते हैं, इस तरह से। हमें अप्पम पोर्शन को पूरी तरह से नहीं भरना है, हमें उसमें स्पेस छोड़ना है। अब हम इसके ऊपर स्टफिंग डाल देते हैं और अब स्टफिंग को हम बाकी अप्पम बैटर से इस तरह से कवर कर देते हैं। इसे हम थोड़ी देर पकने देते हैं और पक जाने पर इसे हम इस तरह से पलट लेते हैं। अप्पम को हम दोनों तरफ से गोल्डन ब्राउन होने तक सेक लेते हैं। और अब मसाला रवा अप्पम बिल्कुल तैयार है। इसे हम अपनी पसंद की चटनी के साथ सर्व कर सकते हैं। तो ये थी मसाला रवा अप्पम की रेसिपी। आई होप यू लाइक्ड इट। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अगर आपको मसाला रवा अप्पम की ये रेसिपी पसंद आई है तो प्लीज गिव इट अ ट्राई, शेयर दिस रेसिपी एंड सब्सक्राइब दिस चैनल फॉर मोर such videos to come. Thanks a lot.